अबे कल्लू सुन, मैंने सारे संतरे तोड़ दिए, आके जल्दी से इकट्ठे कर ले सारे के सारे। और सुन, कोई भी संतरा मत फाड़ना तू। अरे यार माँ ने तो कह दिया ये संतरा मत फाड़ना, पर ये तो कुछ अजीब ही लग रहा है, मेरे को देखना पड़ेगा इसमें क्या है। इस पर 5 लिखा हुआ था। अरे यार इसमें तो एक छोटा संतरा निकला, इसमें क्या है? अरे भाई ये पर्ची कैसी है, इस पे तो क्यों लिखा हुआ है? अबे साले तेरे को बोला था ना, तो इस संतरे को मत फाड़ना, तूने फाड़ लिया ना। अभी बताती हूँ तेरे को, इस बैग के अंदर जा, बंद हो जा, सारा दिन यही रहना अब तू वहाँ, कोई काम ढंग से नहीं करता निकम्मा। अरे यार इस बैग में तो घुटन हो रही है, अभी इस बिंटे में से चक्कू निकालता हूँ मेरा। अभी देखो इस बैग को कैसे खोलता हूँ मैं, देखना मेरा कमाल। अभी देखो इस बैग को फाड़ देता हूँ मैं, अभी निकलता हूँ बाहर इस बैग से। अरे भाई यार अभी चैन की सांस आई है मेरे को। और आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।